बदल गई है वो, बिखर गया हूँ मैं, आके देख कितना बिगड़ गया हूँ मैं। मैंने सुना है मरने के बाद कद्र होती है इंसान की, यारो अफवाह फैला दो, मर गया हूँ मैं। जो पाया था वो खोकर भी देख लिया, किसी का पूरी तरह होकर भी देख लिया। नहीं मिलता इस दुनिया में कुछ गिड़गिड़ाने से, मैंने उसके सामने रोकर भी देख लिया। पत्थर भी टूट गया पानी से, जब किरदार हुआ अलग कहानी से। अब उसे भूल जाना ही बेहतर होगा दोस्त, वरना ये लड़का हाथ धो बैठेगा अपनी जवानी से। सलामत रहे ताकि भाव न ला।